तो आइए देखते हैं कावासाकी निंजा h2r ने प्राइवेट जेट और F1 कार को हराकर एक वर्ल्ड रिकॉर्ड कैसे बनाया था और कावासाकी निंजा h2r का एग्जॉस्ट किस गाड़ी को टक्कर देगा। तो पहले तो आप इसका एग्जॉस्ट साउंड सुनो और फिर मुझे बताओ कि ये कौन सी गाड़ी को टक्कर दे सकता है। और अब मैं आपको बताता हूँ कावासाकी निंजा h2r ने एक प्राइवेट जेट को हराकर वर्ल्ड रिकॉर्ड कैसे बनाया था। जब रेड बुल ने एक रेस करवाई थी तो कावासाकी निंजा h2r ने 6 बिग मशीन के साथ कम्पीट किया था, जिसमें एक प्राइवेट जेट F1 कार और एक टेस्ला की भी कार शामिल थी और कई अदर्स कार भी थी जिनके सामने सिर्फ एक ही मॉन्स्टर खड़ा था, कावासाकी निंजा h2r। तो आइए देखते हैं कैसे जीती थी कावासाकी निंजा h2r ने ये रेस।